पुरीर आमे टिके दृश्य देखिनबा पुरीर स्थिति कौन रही समुद्र कूल जोड़ी होती सीधासलख चित्तरंजन महांती आम प्रतिनिधि रही चित्तरंजन पुरीर दृश्य आपण किभली देखुंट अम्फान प्रभाव कौन परिलक्षित करुँचार प्रियंका देखंतु आमे अच्छु ये पूरी समुद्र कूल अंचल जहाँ समुद्र ताजा चित्र आपन को आम देखु ये हूँ से अशांत समुद्र चित्र जहाँ जो पर्यंत कैमेरार लेंस कहतु आखिर दिग्बलय कहतु जो सीमा पर्यंत जाऊँगी से सीमा पर्यंत देखा मिलूँ जे समुद्र संपूर्ण अशांत कारण 3 मीटर उच्चतार जुआर उठा सहित ढेउ उठा सहित एवं जुआर जो प्रखरता खूब क्षिप्र अच्छी जहाँकि आम जो स्थान ठिया बारंबार ढेउ आमर पाद छुँची एवं तार भितर देखु एवं बर्तमान झिपझिप वर्षा पाखापाखि 50 ରୁ 60 किलोमीटर बेगर पवन बहुची ता सहित 80 ता सहित निश्चित भाव में कहीपर जो माने मत्स्यजीवी माने थिले सेमानको मध्य 2 दिन पूर्व बारण कर समुद्र को जीवे नहीं किंतु एबे जहाँ चित्र बयान करुच्ची जे निश्चित भाव में यही कथा को यही चित्र को देखिले लोकंकर मने पड़े फनीर तांडवर लीला कारण ठीक वर्षक पूर्वर मे 3 तारिख मे 3 तारिख 2019 रे फनी एमती मात्रा आसी जहाँकि लोकंक हृदय को थरई देइथिला आज जेतेबेले अंपन कथा जितेबाला आसला लोकों मनरे से फनी कथा को मन पकई लोकों भितर कंपन सृष्टि है प्रियंका सीधा कथा कहवा गले कारण बारंबार आम देखीचु वर्षकर गोटे समय अक्टोबर मसरे ही बात्या आसी थाए जहाँकि लोकंर हृदय थरईला भली बात्या आसी थाए किंतु एबे गत वर्ष मे मसरे जो फनी आसवा पर एबे वर्तमान आउ गोटे बात्या बर्तमान जोड़ी हो जाइए वर्षकर जहाँकि लोकों हृदय को थरौची सेतिक नुहे लोकंर जनजीवन जो व्याहत होगा सहित यातायात व्याघात सहित समस्त प्रकार तांकर जहाँ दैनंदिन जीवन सबकि ठप हो जाऊँगी मु सीधा सड़क चित्र देखापी चाहिए चंद्रशेखर और निरंजन को सेमानकु कहिबी देखापी ये चित्र देखंतु ये अशांत समुद्र चित्र एवं आमे टिके आउरी निकटतर हवाई चेष्टा करुचु आउ टिके निकटतर हवाई चेष्टा करुचु देखंतु ये जो उत्तल तरंग ये तरंग बयान करुच्ची जदि सुंदरबन अंचल लैंडफॉल कर अम्फन ताल निश्चित भाव में किभली भाव में पुरी रे तार एभली दृश्य देखा मिलूँ कारण ये दृश्य गतकाली संध्यारू पवन धीरे धीरे बढ़ीला राति तमाम भीषण मात्रा पवन बढ़ीला एवं पवन बेग से मात्रा रही जहाँकि आम जो स्थान ठिया होइचु से स्थान बर्तमान आमको थरी दौची दोहल दौची मुझे चंद्रशेखर को कहि आम टे आहरी निकटतर हवा लोक को देखापी चाहिए लोक को आम चेष्टा करुचु आमर जिते मैक्सिमम हो पार निकटतर भिजुआल आम देखापी ये देखु ये जो ढेउ आसूची ये अशांत समुद्र ढेउ कारण दूर दूर पर्यंत आपड़ देखिपे प्रियंका दूर दूर पर्यंत जो पर्यंत दिग्बलयर शेष सीमा दिग्बलय पर्यंत जहाँ देखा जाउची आउ से लीला समुद्र नहीं से केवल अशांत समुद्र उचा उचा ढेउ ता सहित लोकों भितर जो रही भय लोकों भितर जो कंपन लोकों भितर जो आतंक से आतंक निश्चित भाव में ये बात्या को नहीं कारण बारंबार बात्या ही लोकंर मेरुदंड को भांगी दौची निश्चित भाव में कहीपर लोकंर मेरुदंड को बारंबार ये बात्या ही भांगुची कहीं ना लोकंर दैनंदिन जीवन सब बड़े व्याघात कला कारण पुरी रे आम देखा पाऊलु वर्षकर गोटे दिन गोटे मसरे आसूला बात्या एवं वर्षकर दुईटी बात्या जोड़ी होगला कारण गत वर्ष फनी पर एपटे जहाँ कहुए ए रूट रे निश्चित भाव में फनी पर आउरी एक रास्ता खोली जाइए बंगोपसागर रे जहाँकि ये बात्या आउ गोटे बात्या जोड़ी हो जाइए प्रियंका निहाती भावे चित्तरंजन आप पुरीर समुद्र कूल दृश्य आमको देखा समुद्र अशांत हो पड़ी सहित जदि कहवा आम बात्या बारंबार आसी लोक मान जीविका नष्ट कर फोनी कथा जदि कहवा कि भाव पुरी सहर ध्वस्त विध्वस्त होता समस्ते जानी था किंतु चित्तरंजन व्यवस्था कि देखुंट बात्या को दृष्टि रखा जाए जो समुद्र कूलिया बासिंदा रही किभली भाव स्थानांतरित केतोटी आश्रयस्थली सेठारे समस्त प्रकार व्यवस्था आपण किभली परिलक्षित करुछंती चित्तरंजन देखंतु
पुरी जिला संपूर्ण भाव में कृष्ण प्रसाद अंचल ठारू अस्तरंग पर्यंत ये सबुठारु बड़ विस्तीर्ण समुद्र कूल रही जहाँकि पुरी जिला प्रशासन पक्षर व्यापक व्यवस्था मुझे देखेबी चंद्रशेखर कहबी से देखा भिजुआल लोक एवं प्रशासन जो व्यापक व्यवस्था से व्यापक व्यवस्था भितर निश्चित भाव कहीपर जो मत्स्यजीवी मानू जो पेंटकटा अंचल कहतु कोणार्क चंद्रभागा अंचल कहतु अस्तरंग अंचल कहतु कृष्ण प्रसाद कहतु ब्रह्मगिरी अंचल कहतु जो अंचल मत्स्यजीवी मान अच्छा से मत्स्यजीवी मानू भीतर को जीवाई बारण कर दुई दिन पूर्वर से भीतर को जाना सहित जिला प्रशासन पक्षर जिलार मुखिया जी अच्छा जिलापाल से समस्त वीडियो को ब्लॉक वीडियो मानू समस्त को अलर्ट कर समस्त को गोटे कथा कहते जदि कौन बेसी विपत्ति आसे तो निश्चित भाव में लोक मानकर समस्त व्यवस्था खाइबा पीवा समस्त व्यवस्था ग्रहण करेंगे एवं लोक को खालुआ स्थान उच्चा स्थान को नापी समस्त प्रकार व्यवस्था है बात्या आश्रयस्थल को लोक अनेक लोक को जेहेतु जेहेतु यार अम्फन बहुत प्रभाव रही ना पुरी रे से कौन सी प्रकार एपर्यंत जो आपातकालीन घोषणा कर जाए नहीं जेहेतु आंशिक मात्रा रे आघात रही जिला प्रशासन पक्षर जो व्यवस्था ग्रहण कर संपूर्ण भाव में तीक्ष्ण नजर रखी जिला प्रशासन एवं तार भितर समस्त प्रकार व्यवस्था कर लोक मानकर किभली सुविधा हे लोक मानू किभली भाव में सचेतन करहब लोक मानू ये विपद रु किभली भाव में मुक्त करहब लोक मानू कहुई पार निश्चित भाव में आपण मैंने सुरक्षित बारंबार लोकों को अलर्ट करुच्ची जिला प्रशासन प्रियंका निहाती भावे चित्तरंजन आपण जहाँ सूचना दौरान जिला प्रशासन संपूर्ण रूपे प्रस्तुत कारण आउ गोटे कथा जदि आम कह चित्तरंजन गोटे पटे जो भाव कोरोना स्थिति रही सहित ये गोटे बात्या दुईटी स्थितिर सामना करने बर्तमान लोक मान कथा कहतु राज्य सरकार कथा कहतु यही स्थितिर किभली भाव सामना करा जाय परिबो पूरापूरी पूर्व प्रस्तुति ये गोटे चैलेंज आम जदि कह जिला प्रशासन तेणु पूरी जिला प्रशासन केते चैलेंज रही ये जो पूर्व प्रस्तुति कथा कहतु बा जदि भी किसी क्षयक्षतिर जदि किसी आकलन करा जाउ थाए ताहले केते आपण देखुचंती चैलेंज प्रियंका देखंतु ये जिला प्रशासन बहुत बड़ चैलेंज कारण एवं जहाँ स्थिति रही सारा पृथ्वीर कोरोनार प्रभाव से पुरी जिला भी मुकुली पारिनी कारण पुरी जिले में 33 पॉजिटिव बाहर पर पुरी जिला प्रशासन पक्षर एक प्रकार समस्त प्रकार जो चिंता बढ़ी जाइए लोक मानू किभली से बाबद सचेतन करा कौ दुकान खोल किभली भाव में लोक मैंने बाहर को बाहर किभली व्यवहार करेंगे तापर विस्तृत भाव में जिला प्रशासन गोटे एक प्रकार जो चैलेंजिंग स्थिति थी बेले एवं जोड़ी जाइए जिला प्रशासन सी हूँ बात्यार जो बात्या जो भली भाव में लोकों केवल समस्या नुह प्रशासन बड़ चिंताजनक सृष्टि करको देखा चाहिए पुणी से पुनर्बार से दृश्य को ये जो बड़ बड़ ढेउ देखुं ये ढेउ लोक आम ये देखु जे पुरी रे कौन भय सृष्टि हबार नहीं लोक कौन बागे पानिक हबार नहीं लोक मानू आम ये देखा ये चित्र जे कि देखु पुरी जहाँ चित्र थिला किछि परिवर्तन होती पुरी समुद्र उपकूल समुद्र कूल किंतु जो मात्रा आतंकित हवा कथा लोक मैंने से भाव में आतंकित हवा अनुचित एवं द्वितीय कथा हूँ जहाँ आप चैलेंजिंग कथा कहते निश्चित भाव में कहीपर जे जिला प्रशासन यही बर्तमान बड़ चैलेंज जहाँ कि कोरोना को जिभली मुकाबिला करा जाई परिबो एवं ता सहित बात्या को किभली मुकाबिला करा जाई परिबो ए दुईटी जाक को निश्चित भाव में मुकाबिला करिबारे समस्त अधिकारी माने जिलापाल को सहयोग करने सहित एवं समस्त छुट्टी बातिल कर सरकारी अधिकारी मानकर तार भितर समस्त जिलापाल सहित रही कार्य करुँच समस्त भाव में समस्ते एकत्रित भाव में तीक्ष्ण नजर रखिंट एपटे कोरोना एपटे बात्या प्रियंका निहाती भाव चित्तरंजन आप बर्तमान से उपस्थित रही समुद्र कूल दृश्य देखा किंतु वर्षार परिमाण आप कि देखुं वर्तमान स्थित में पवन कि देखुं सेठाकार देखो प्रियंका बर्तमान वर्षा होउची आप देखिपे आम वर्षा भिजिक बर्तमान सीधा प्रसारण में लोक अवगत करूँ एवं ता सहित पवनर बेग 50 रु 60 किलोमीटर बेगर रही पवनर बेग एवं से पवनर बेग जहाँ रही से लोकंर जहाँ घर भितर रही आम घर थिलु बाहरिलु एवं निश्चित भाव कहीपर
घर भितर थिबा अवस्था पवन जो बेग बढ़ुची से बेग पवन भितर लोकों भितर गोटे आतंक आसूची एइथिपाई जो शब्द जो पवन जो शब्द रही से शब्द लोक को बेसी आतंकित करुच्ची लोक मन पकई दौची फनीर से समय से पवन तांडव लीलार कथा एवं से लोक मैंने समस्त आतंकित हवा सहित लोक मैंने घर भितर समस्त अच्छा एवं जहाँ रही वर्षा राति तमाम तुहा को तुहा वर्षा होची वर्षा जारी रही वर्षा कौन प्रकार बंद होबार ना नेउनी किंतु जेहेतु यह सुंदरबन वेस्ट बेंगल अंचल में लैंडफॉल करिबो तेणु ये आंशिक प्रभाव रे पूरी वर्तमान अस्तव्यस्त निहाती भाव आंशिक प्रभाव देखा मिलूँ पुरी रे चित्तरंजन आम प्रतिनिधि देखाउछंती दृश्य समुद्र कूलर बहुत बहुत धन्यवाद चित्तरंजन आपनकर समस्त सूचना पाई ये चित्तरंजन जे कि हमको पुरीर समुद्र कूलर दृश्य किभଳି रही आंशिक प्रभाव देखा मिलूँ किंतु समुद्र तथापि अशांत हो रही वर्षा लगातार जारी रही पवन जहाँ कहते धीरे धीरे पवन टिके बढ़ुची किंतु आंशिक प्रभाव पुरी रे देखा मिलूँ।